आसान है और इसी वॉशिंग मशीन का मैं आज पर्दाफाश करना चाहता हूँ। 26 नवंबर 2008 में हमारे देश के खिलाफ एक भयानक टेररिस्ट अटैक हुआ। मुंबई अटैक्स की वजह से महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर विलासराव देशमुख को बहुत क्रिटिसाइज किया गया। कुछ दिन बाद 5 दिसंबर 2008 को उन्होंने अपनी पोजीशन से रिजाइन कर दिया और उनको रिप्लेस किया कांग्रेस के अशोक चव्हाण ने। एक साल बाद 2009 में महाराष्ट्र के स्टेट इलेक्शंस हुए और कांग्रेस पार्टी जीत